हेलो गाइस, वेलकम बैक। फिर से आपका स्वागत है हमारे चैनल में ब्लैक फ्लैग आर्मी। आज हम फिर से सबवे सफर खेलेंगे। तो ये लोडिंग होने दो। लोडिंग हो रहा है। क्लियर टिप्स, ट्राई टू बी ऑन द रूफ ऑफ एवरी ट्रेन एज लॉन्ग as पॉसिबल। गाइस, ये प्लेयर टिप हमेशा याद रखनी चाहिए, कभी भी काम आ सकती है। सबवे सर्फर्स बाली ट्रॉफी, ओह 100.7 के 105, ये एक भी नहीं। और 30.2 के है हमारे पास कॉइन्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले गेम। टैप टू प्ले। क्या हम इसको तोड़ पाएंगे? ओह माय गॉड, आज तो पक्का जीतेंगे। ऊपर मैग्नेट है। ओह ट्रेन आ गई। यार इस बार यहाँ भी ट्रेन आई। इस बार बीच में कोई नहीं है। मिस्ट्री बॉक्स हमें मिल गया है। तो अब हमें मिस्ट्री बॉक्स भी मिल गया। तो देखेंगे गेम खत्म होने के बाद मिस्ट्री बॉक्स में आगे क्या मिला। अब यहाँ पे हर बार मुझे मैग्नेट की जरूरत होती है। यहाँ पे हमेशा मैग्नेट की जरूरत होती है मुझे, क्योंकि यहाँ पे हर लाइन पे ओए यार ये भी नहीं है। 144 पॉइंट्स ले पाए बस। मिस्ट्री बॉक्स में क्या मिलेगा? ओह हैवर बॉल मिल गए 3। मैं डबल टैप नहीं करूँगा। स्कोर और कॉइन कितने हैं? 8796 स्कोर गया है। कॉइन्स है 144। फिर से स्टार्ट करते हैं। ये तो पता ही लगा, अंगूठे से गलती हो गई। इस बार कोई गलती नहीं होगी मुझसे। ओए ये जंप ओ ये फ्लावर, ये लेना मुझको जरूरी है। सारे के सारे कॉइन्स। ये मिस्ट्री बॉक्स से मिल गए। मैं लकी हूँ। देखते इस बार क्या मिलेगा मिस्ट्री बॉक्स में गेम खत्म होने के बाद। मेरा हाई स्कोर ही मैं अभी तोड़ नहीं पा रहा हूँ। तो देखिए, आप देख सकते हो मेरा हाई स्कोर भी मेरा ही हाई स्कोर है। मैं आपको लास्ट में दिखाऊंगा। मैं अपना ही हाई स्कोर नहीं तोड़ पा रहा हूँ गेम इस मैच में। ओए यार फिर से नहीं मुड़ा। फ्लावर भी मिल गया। मिस्ट्री बॉक्स में देखते क्या मिलेगा। ओह फ्रेशर्स ए स्टेरियो, एक ही मिला पर कितना कितना लिया। ओह 222 कॉइन, 12180। आप कह रहे थे ना मेरा हाई स्कोर कितना है, तो आप देख सकते हो नीचे मी में अल्टीमेट डबल कॉइन्स बाय, उसके ऊपर देख सकते हो आप मी मेरा 10 लाख। ओ माय गॉड, देखा मैं अपना ही हाई स्कोर नहीं कर पा रहा हूँ। चलिए फिर से प्ले करते हैं। ओह मुझे जंपर मिल गया, इससे तो मैं ओह मुझे जेट पैक। ओह माय गॉड,
जेट पैक। हो ये मिस्ट्री बॉक्स फिर से, मिस्ट्री बॉक्स को लेंगे, कॉइन्स को भी देंगे। आगे कुछ है मेरे ख्याल, फ्लावर है। अभी मैंने 6 किए हैं, मैंने 40 फ्लावर्स कर दिए थे इकट्ठे, और अब मैं 50 कंप्लीट करने वाला हूँ। और ऊपर भी एक फ्लावर था, पर मैं ऊपर चढ़ नहीं पाऊंगा, मैंने मैग्नेट मिस कर दिया यार, फ्लावर के चक्कर में देखता रहेगा। अगर गाइस वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, और हमारे चैनल ब्लैक फ्लैग आर्मी को भी सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आप मेरे और वीडियोस जैसे देख सकें। गाइस मैं लाइव स्ट्रीम भी करूँगा, एक बार देखेंगे, लाइव करके देखेंगे एक बार, नहीं तो बोर हो जाएंगे आप। बार तो हाई स्कोर शायद टूटेगा ही नहीं, मेरे को भी ऐसा लग रहा है, मैग्नेट है सामने। ओ यहाँ ट्रेन आ गई इतनी सारी, ये जंप मास्टर। अब मेरे पास मैग्नेट है, मेरे को टेंशन नहीं लेनी चाहिए। ये स्पैरो की वजह से ना मेरे को ये जो आ गया ना इस बाल में, इसमें मेरे को बहुत दिक्कत होता है। ये कैसे चिड़िया जैसे ओ यार जेट पैक खा गई फिर से यार तो इसमें क्या मिलेगा? ओ नहीं मिला है जेट, अबे 2 ही मिले यार। इस बार तो स्कोर अच्छा गया है, कॉइन भी अच्छे गए। ओ 369 कॉइन। होम में जाएंगे, फिर से प्ले करेंगे, फिर जो ये देख लेते हैं। कैरेक्टर ठीक नहीं लग रहा मुझे, इसको भगाऊँ क्या? टर्की को भगाऊँ क्या? टर्की को भगाते हैं, चलो देखते हैं। इस बार गाइस हम स्केटबोर्ड भी इस्तेमाल करेंगे। चलो 1/5 स्केटबोर्ड है मेरे पास, हेडसेट भी है, पर मैं इसको यूज़ नहीं करूँगा क्योंकि इसकी स्पीड मुझे थोड़ी स्लो लग रही है। वैसे पहले मैं जेट की स्पीड भी स्लो होती है, पर इतनी स्लो नहीं होती, क्योंकि स्पीड थोड़ी स्लो लग रही है। इसके पाँव देखेंगे, आगे कुछ है। ओह फ्लावर है गाइस, हमने 7 फ्लावर इकट्ठे कर लिए हैं, 7। तो हैवरबोर्ड इस्तेमाल करेंगे। हाँ अरे यार मैंने अपना इक्विप नहीं किया, शायद अपना असली का हैवरबोर्ड मैंने इक्विप नहीं किया, दूसरी बॉडी नहीं की मैंने एक्सचेंज, और मैग्नेट भी खत्म हो गया। मैंने हैवरबोर्ड की बॉडी एक्सचेंज नहीं की, सॉरी, नहीं तो मेरे पास कॉइन भी ज़्यादा है। मैं अभी मिस्ट्री बॉक्स, ओ फ्लावर ऊपर है फिर से, पर नहीं मिलेगा मुझे। ओ जंपर, ये नो फ्लाई, ये मैंने जंपिंग शूट भी ली है। ये गया मैं ट्रेनिंग के ऊपर, अब पकड़ के बताओ ज़रा मोटा मुझे। हाँ ओ नीचे फ्लावर था, अरे यार मैं हमेशा खजल हो जाता हूँ, पर मिस्ट्री बॉक्स हर बार लेता हूँ। चलो देखते हैं इस बार क्या मिलेगा। और ट्रिकी है, पर एक ही मिला, 37 ही हुए, 120 करने हैं। ओ यार मज़ा नहीं आ रहा है कुछ, चलो अपना स्केटबोर्ड इक्विप कर लेते हैं। मेरे पास ज़्यादा अच्छा स्केटबोर्ड नहीं है, पर मैं जल्दी खरीद लूँगा, टेंशन मत लो, बहुत अच्छा स्केटबोर्ड लूँगा मैं। चलिए फिर से शुरू करते हैं, ट्रिकी के साथ ही करेंगे, इस बार हम पहले ही कर देंगे। देखा इस कैसे स्टार्स निकल रहे हैं, और मुझे ये मस्त लगता है। ओ आगे जेट पैक है, एक ही रहूँगा। ओ ये मैं उड़ान बदली है मैंने, जेट कॉइन तो मैं सारे ले नहीं पा रहा हूँ।
एक दो कॉइन छोड़ दिया मैंने शायद। जब मारूंगा मैं। वैसे ये स्पीड गेम मुझे पसंद है। 106 मेरे पास। ओह माय गॉड। जंप। ओह बच गया। हाँ। वो एक कॉइन लेने में भाई मेरे को एक ट्रेन से दूसरे ट्रेन पे जाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। पर गाइस कॉइन कभी नहीं छोड़ने की, चाहे जो हो जाए। कॉइन ही तो अरे यार मैंने छोड़ दिया डर के मारे। मुझे मेरे ट्रिकी को थोड़े चक्कर पे आ रहे हैं पीछे से। एक डॉगी और एक पुलिस वाला ना पीछे से पड़ जाते हैं ना। सबवे सफर वाकई बहुत अच्छी गेम है। पता नहीं किलो नाम की उन्होंने बनाई है। बहुत अच्छी गेम बनाई है। काफ़ी अच्छे रेट्स मिले हैं। वाह मिस्ट्री बॉक्स इस बार हमें थोड़ा लेट लगा। यार ये फिर से पड़ गए मेरे डॉगी पीछे। मैं बहुत ठोकरे खा रहा हूँ। पता नहीं मैं जब भी मैं यूट्यूब पे कोई वीडियो बनाता हूँ तो मेरे हमेशा ऐसा ही होता है। पता नहीं मैं क्यों अच्छा नहीं खेल पाता हूँ लोगों के सामने। यार देखा मैंने आउट हो गया। इस बार तो 6 घंटे खड़े हैं। देखते इस बार क्या मिलेगा मिस्ट्री बॉक्स में। अच्छा जैसे मैं कुछ एक ही मिला पर 193 चाहिए। अब बस 7 ही है मैंने किए। मैं कौन सा बड़ा गया। अभी भी की थी मैंने सर्विस को स्टार्ट और इतने सारे कॉइन भी कर लिए इकट्ठे। ये 331 कॉइन। तो आज के लिए बस इतना ही। तो हमें कुछ अवार्ड भी नहीं मिला आज। मैंने कुछ अवार्ड ही नहीं दिए। आज के लिए इतना ही बस। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और हमारे फ्लैग आर्मी यानी ब्लैक फ्लैग आर्मी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप और ऐसे वीडियोस देख सकें। ओके बाय। मिलते हैं अगले वीडियो।